हेलो बच्चों, सो टुडे वी आर गोइंग टू लर्न चैप्टर 3, वर्किंग विद क्वेरीज, फॉर्म्स एंड रिपोर्ट्स। सो इन दिस चैप्टर वी आर गोइंग टू कवर क्वेरीज इन एमएस एक्सेस, फॉर्म्स इन एमएस एक्सेस एंड रिपोर्ट्स इन एमएस एक्सेस। वन बाय वन वी आर गोइंग टू कवर ईच टॉपिक। फर्स्ट, यूजिंग अ क्वेरी, हाउ वी कैन यूज अ क्वेरी। सो वी कैन सर्च अ कंपाइल डेटा फ्रॉम वन और मोर टेबल्स in a database by giving a specific search condition. We can give a specific search condition and we can search our data here. And a query is a simple question that you ask to find a specific information from a database. Similarly, in Access, when you build a query, you are defining specific search condition. You can use queries to view, change, summarize, and analyze the specific data in different ways. So in this, Access allows you to create or build a query or save it in a database so that you can run it multiple times. The query design command to create a query is in the queries group of the create tab. So you can see that in the screen there is a query design under create tab. So you have to click there to create a query. So this is the type of queries in MS Access. So we have different types of queries in MS Access. Select query. It retrieves data from one or more tables. It displays the record in data sheet to group data, to calculate sum, count, average, etc. If you want the sum of the different numbers, count how many times things are there, if you want to calculate average, etc. So you can use select query. Then you have parameter query. It is a type of select query which prompts you for input before it's run. Okay, so here parameter query requires the input from you and then it's give you a preferred output. Okay, and the query then uses the input as a criteria only that contains the results. Then we have action query. Action query, it creates a new table or alters your data by adding, deleting, updating and appending data from it. So these are the things. Suppose you want to do any modification, addition, deleting, updating and appending data from it, you can do that. Okay, and then you have cross tab query. It is a query that uses a row heading and column heading so that you can use your data in terms of two condition at once. Okay, two headings are there and you can see the data in terms of two condition at once. At the same time, you can see it. Then you have structured query language. It is a computer language for relational database and data manipulation, which is used to insert, update, and modify data. Okay, it is a type of relational database which relate database and it's manipulate the data using insert, update, modify each of the one data. Then setting up relationship. Suppose you want to set up the relationship between two tables. So relationships are links that associate a field in one table with the same field in another table. So जो आपकी फील्ड का नाम होगा ना वो सेम होगा. देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो रोल नंबर और यहाँ पे भी रोल नंबर है. सो रिलेशनशिप वर्क्स बाय मैचिंग अ फील्ड विद द सेम नेम इन बोथ द टेबल. सेम नेम जो है ना आपका मैच करना चाहिए. एंड द रिलेशनशिप वर्क्स बाय मैचिंग अ फील्ड विद द सेम नेम इन बोथ द टेबल्स. एंड मैचिंग फील्ड्स आर द प्राइमरी की. जो मैचिंग फील्ड होती है वो प्राइमरी की होती है. From one table that uniquely identify each record in a table. So primary ये क्या करती है, ये uniquely identify करती है हर record को table से. और foreign key क्या होती है, foreign key is a column in one table that must watch the primary key of another table. Foreign key मतलब जो दूसरे table में होगी one table की, और वो जो match करेगी primary key को another table. And to create a relationship we just create two tables. Table name such as table 2 holds general information about the student such as their roll number, name, father's name, address, etc. So table 2 क्या करेगा, वो general information hold करेगा students के बारे में जो भी है, जैसे roll number हो गया, father's name, address. और table 3 क्या करेगा, information hold करेगा जैसे roll number, marks, percentage. ठीक है. So एक हमने table बनाई जो general information hold कर रहा है, और जो second table बनाई वो specific information hold कर रहा है, जैसे कितने marks होंगे, कितनी percentage है student की, कितने grade है. तो उन दोनों को आप जब मर्ज करोगे, relationship set करोगे, तो वो roll number के through ही है. अब देखो first shift, first sheet में हम देख सकते हैं कि
बच्चे का नाम रोल नंबर वन का सुमन है और सेकेंड शीट में उसके मार्क्स उसकी परसेंटेज इजिली कोरिलेट हो जाएंगी यहाँ पे चीजें आपकी। उसके बाद टू डिफाइन अ रिलेशनशिप द टू टेबल्स फॉलो दीज स्टेप्स। क्लिक ऑन द रिलेशनशिप कमांड फ्रॉम रिलेशनशिप ग्रुप अंडर डेटाबेस टूल्स टैब। यहाँ पे आप देख सकते हो डेटाबेस टूल्स के अंदर रिलेशनशिप टैब होगा जिसमें आप यूज करोगे डेटाबेस टूल्स को रिलेशनशिप शो करने के लिए। एंड टू शो टेबल डायलॉग बॉक्स विल ओपन, क्लिक ऑन द ऐड बटन। ऐड बटन पे क्लिक करोगे एंड द सेलेक्टेड टेबल विल अपीयर इन द रिलेशनशिप विंडो। जो भी आप चीजें सेलेक्ट करोगे ना वो रिलेशनशिप विंडो पे आपकी शो हो जाएंगी। देन क्लिक एंड होल्ड ऑन द प्राइमरी की फील्ड ऑफ वन टेबल। क्लिक करोगे और होल्ड करोगे आप प्राइमरी की पे, प्राइमरी की फील्ड पे एक टेबल की। उसके बाद ड्रैग करोगे माउस पॉइंटर को टू द कॉमन फील्ड इन द अदर टेबल एंड रिलीज द माउस बटन। ड्रैग एंड ड्रॉप करोगे, ठीक है, रिलीज कर दोगे माउस बटन को एंड दिस विल ओपन एडिट रिलेशनशिप डायलॉग बॉक्स। देन यू कैन क्लिक ऑन द क्रिएट बटन। एडिट रिलेशनशिप डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। देन यू कैन क्लिक ऑन क्रिएट बटन। क्रिएट बटन पे आप उसके बाद क्लिक कर सकते हो। आफ्टर दैट दिस विल क्रिएट अ लाइन और रिलेशनशिप बिटवीन द फील्ड्स रिलेटेड फील्ड्स ऑफ द टेबल। अब जब आप रिलेशनशिप में जाओगे तो यहाँ पे देख सकते हो टेबल वन और टेबल टू के बीच में एक लाइन आ रही है, राइट, और जो रोल नंबर है वो आपकी प्राइमरी की है। सो द रिलेशनशिप एस्टेब्लिश बिटवीन टेबल टू टेबल एंड टेबल थ्री टेबल बेस्ड ऑन द प्राइमरी की ओनली विच इज द रोल नंबर। सो ये जो लाइन है ये शो कर रही है कि इन दोनों के बीच में एक रिलेशनशिप है। ओके, सो इट इज कॉल्ड रिलेशनशिप क्रिएटेड। आफ्टर दैट क्रिएटिंग अ क्वेरी, कि हम क्वेरी को किस तरह क्रिएट कर सकते हैं। सो टू क्रिएट अ क्वेरी यू आर गोइंग टू फॉलो दीज इंस्ट्रक्शंस। टू क्लिक ऑन क्वेरी डिजाइन कमांड फ्रॉम क्वेरी ग्रुप अंडर क्रिएट टैब, ठीक है। सो सबसे पहले आप क्रिएट पे जाओगे, उसके बाद डिजाइन पे जाओगे, ठीक है। उसके बाद आप क्वेरी ग्रुप में जाके क्रिएट टैब पे उसको क्रिएट कर सकते हो। देन टू शो टेबल डायलॉग बॉक्स विल ओपन इन द रिलेशनशिप पैन। जो शो टेबल डायलॉग बॉक्स है वो ओपन हो जाएगा रिलेशनशिप पैन में। एंड देन यू आर गोइंग टू ऐड द फील्ड्स नेम टू द क्वेरी विंडो एंड स्पेसिफाई द क्राइटेरिया। देखो यहाँ पे हमने क्राइटेरिया लगाया हुआ है कि हमें मार्क्स चाहिए टेबल थ्री से जो 180 से ज्यादा है। सो यहाँ पे हमने क्या किया, यहाँ पे हमने ऐड की फील्ड्स को नेम जो क्वेरी विंडो में उनको एक स्पेसिफाई हमने क्राइटेरिया दे दिया और ये क्राइटेरिया आपको फॉलो करना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्राइटेरिया फॉलो होगा और एक रिजल्ट आपके सामने डिस्प्ले हो जाएगा। देन आफ्टर क्रिएटिंग द क्वेरी वी नीड टू रन द क्वेरी बाय क्लिकिंग द रन बटन। जब एक बार क्रिएट कर लोगे ना आप क्वेरीज को तो आपको उसे रन करना पड़ेगा बाय क्लिकिंग ऑन रन बटन। और रन बटन इस तरीके से दिखता है जो आप पिक देख सकते हो, दिस इज द रन बटन एंड द रिलेटेड रिकॉर्ड्स ऑफ द क्वेरी विल बी डिस्प्ले इन डेटा शीट व्यू। जो रिलेटेड रिकॉर्ड्स है ना आपकी क्वेरी के वो डिस्प्ले होंगे डेटा शीट व्यू में। सिर्फ डिजाइन व्यू और डेटा शीट व्यू दो तरह के व्यू होते हैं, राइट। इस व्यू में आपके डेटा शीट व्यू में ये डिस्प्ले होंगे क्वेरी रिजल्ट्स। देख सकते हो आप रोल नंबर, स्टूडेंट नेम, मार्क्स, परसेंटेज, तो ये सारे क्या है आपके उसी फील्ड्स में डिस्प्ले हो रहे हैं। ओके, सो ओपन करोगे डेटाबेस, क्लिक करोगे क्रिएट टैब पे, उसके बाद क्लिक करोगे डिजाइन क्वेरी डिजाइन पे, देन डिजाइन व्यू क्वेरीज ग्रुप आपका खुल जाएगा। उसके बाद शो टेबल डायलॉग बॉक्स ओपन होगा और आप सेलेक्ट कर सकते हो रिकॉर्ड सोर्स, ठीक है, जो भी आपको सोर्स चाहिए क्वेरी के लिए, एक या एक से ज्यादा टेबल चाहिए या क्वेरीज चाहिए या क्वेरीज का कॉम्बिनेशन चाहिए। उसके बाद आप क्या करोगे, सेलेक्ट करोगे शो टेबल डायलॉग बॉक्स इन विच यू वॉन्ट टू लाइक टू रन इट एंड देन क्लिक कर दोगे एड बटन पे, देन क्लिक टू द क्लोज बटन। एड के बाद आप उसे क्लोज कर सकते हो। देन द सेलेक्टेड टेबल अपीयर्स एज अ स्मॉल विंडो डिस्प्लेस अ लिस्ट ऑफ फील्ड्स इन द अपर सेक्शन ऑफ द क्वेरी विंडो दैट इज ऑब्जेक्ट रिलेशनशिप पेन। उसके बाद आप क्या करोगे, डबल क्लिक करोगे फील्ड नेम्स पे दैट यू वॉन्ट टू एड इन द क्वेरी एंड दे विल बी एडेड टू द डिजाइन ग्रिड। सो डिजाइन ग्रिड आपको कहाँ मिलेगा, बॉटम सेक्शन ऑफ द क्वेरी विंडो। एंड यू कैन ऑल्सो एड फील्ड्स टू द क्वेरी बाय ड्रैगिंग देम फ्रॉम द फील्ड लिस्ट टू द डिजाइन ग्रिड। और जो डिजाइन ग्रिड होता है वो स्प्रेडशीट की तरह ही होता है बच्चों, ठीक है, विच कॉलम रिप्रेजेंट ईच फील्ड्स इन द क्वेरी। ओके, और इसमें बच्चों कुछ टर्म्स भी होती हैं, जैसे फील्ड की टर्म है,
फील्ड आपकी हो गई द फर्स्ट रो ऑफ द डिजाइन ग्रेड डिस्प्लेड द सिलेक्टेड फील्ड्स नेम फ्रॉम द टेबल. ठीक है, टेबल क्या होता है, कॉम्बिनेशन ऑफ रोज एंड कॉलम्स. ठीक है, इस तरीके से. नेक्स्ट इज फॉर्म्स इन एमएस एक्सेल. सो फॉर्म इज जस्ट अ लाइक अ पीस ऑफ पेपर ऑन विच अ यूजर फिल्स द रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन इन द स्पेसिफिक फील्ड. लाइकवाइज इन माइक्रोसॉफ्ट 2016 फॉर्म्स वर्क क्वाइट सिमिलर टू इट एंड फॉर्म्स अलाउज यू टू एड एंड अपडेट डेटा इन वन record at a time in a table, and although Access provide you data sheet view which is convenient way to entering data as well. So this is a definition of forms. So in this, what we are going to learn, you have learned how MS Access is used to create tables, maintain records in a database. Suppose there are many tables in a there are many columns in a table, then you may have to spend too much time in looking for a particular data. And to solve these types of problem, we have forms, queries, and report. Okay. Now, forms are used to add, edit, display data from the tables in a user-friendly manner. ये add करेगी, edit कर सकती है, display कर सकती है tables को user-friendly manner में सिर्फ. And while created a form, जब आप एक form बनाते हो, you can choose the fields to be display and how you want to display them. ठीक है, किस तरह आप डिस्प्ले करोगे और किस तरह आप डिस्प्ले करना चाहोगे. सो बाय क्रिएटिंग फॉर्म यू कैन मेक योर डेटाबेस मोर यूजर फ्रेंडली एंड फॉर दोज हु एडिट एंड एंटर द रिकॉर्ड्स. देयर आर थ्री मेन व्यूज, फॉर्म व्यू, डिजाइन व्यू एंड लेआउट व्यू. ठीक है, सो फॉर्म व्यू में क्या करोगे, फॉर्म व्यू इज यूज टू एंटर एडिट एंड व्यू डेटा. डिजाइन व्यू इज यूज टू एडजस्ट द डिजाइन ऑफ योर फॉर्म and it give you a more detailed view of the structure of a form such as header, detail, footer, sections, these are the things. Then we have layout view. Layout view is used to change the appearance and size of various control of a form. Okay, then we have next topic, like how we can create a form. So firstly you have to click on the create tab on the ribbon, then select the form option in the फॉर्म्स ग्रुप. क्रिएट पे जाके फॉर्म्स का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको देख सकते हो आप पिक्चर में. ठीक है, क्रिएट पे जाके फॉर्म्स का ऑप्शन मिलेगा. देन अ न्यू फॉर्म इज क्रिएटेड एंड ओपन्स इन अ लेआउट व्यू इन विच यू कैन चेंज द अपीयरेंस ऑफ द फॉर्म. यू विल नोटिस दैट थ्री न्यू टैब, डिजाइन, अरेंज एंड फॉर्मेट, अपीयर्स ऑन द रिबन. एंड इफ यू वॉन्ट टू एडिट और एंटर डेटा इन फॉर्म, क्लिक ऑन द होम टैब, व्यू बटन एंड देन फॉर्म. Then you are going to use the record navigation bar to move through the records in the form. Record navigation bar से आप उनको move भी कर सकते हो. And form view पे जाके देखो, form design ये window आएगी. उसके बाद आप यहाँ पे data fill करोगे. Roll number आपने लिखा, student name लिखा. उसके बाद by default जो form contain करता है सारी field labels में ही करता है. ठीक है, by default ही उसी में करेगा. सारी चीजें आप fill कर दोगे. आप क्या करोगे, यूज करोगे वेरियस कमांड जो भी आपको हेडर फुटर ग्रुप में होंगी. डिजाइन टैब के अंदर यू कैन इम्प्रूव द अपीयरेंस ऑफ योर फॉर्म. अच्छी चीज कर सकते हो, डिफरेंट स्टाइल यूज कर सकते हो, उसकी अपीयरेंस चेंज कर सकते हो कि वो थोड़ा अलग सा दिखे. लोगो लगा सकते हो, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी का लोगो लगाते हो. जैसे आपके स्कूल में भी हम लोगो यूज करते हैं राइट, स्टार्टिंग में. तो वो क्या करते हैं कि ये डॉक्यूमेंट उस ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी के थ्रू बनाया गया. ओके, देन वी हैव टाइटल कमांड टू यूज टू एडिट द टाइटल ऑफ द फॉर्म. टाइटल कमांड यूज करते हैं एडिट करने के लिए टाइटल को फॉर्म में. देन डेट एंड टाइम कमांड इज यूज टू डिस्प्ले द डेट टाइम इन द डिजायर फॉर्मेट. सो अब अगर आपको डेट एंड टाइम चाहिए राइट, सो डेट एंड टाइम के लिए आप क्या करोगे, डेट एंड टाइम कमांड ही डायरेक्टली यूज करोगे तो डायरेक्टली उसी फॉर्मेट में आ जाएगा. ओके, देन नेक्स्ट इज क्लिक ऑन द ड्रॉप डाउन एरो थीम्स का कमांड अंडर डिजाइन टैब. ड्रॉप डाउन एरो पे क्लिक करोगे थीम्स कमांड की, तो आपको बहुत सारी थीम्स मिल जाएंगी. यहाँ पे देख सकते हो ना, ड्रॉप डाउन राइट साइड में बहुत सारी थीम्स हैं एंड अ लिस्ट ऑफ थीम्स अपीयर. देन यू हैव टू सेलेक्ट अ थीम फ्रॉम द लिस्ट. कोई भी थीम जो भी आपको अच्छी लग रही है आप वो थीम सेलेक्ट कर लोगे. Then save the form by clicking on the save button in the quick access toolbar. Save करोगे form को clicking on the save button quick access toolbar पे and the save as dialog box will be appear. Control S जो होती है बच्चों shortcut की होती है save करने के लिए.
उसके बाद आपके पास एक डायलॉग बॉक्स आएगा। आप क्या करोगे, टाइप करोगे नेम ऑफ द फॉर्म एंड क्लिक ऑन ऑन ओके बटन, ठीक है। देन क्लिक ऑन द फॉर्म व्यू बटन एट द बॉटम राइट ऑफ द फॉर्म डिजाइन विंडो टू सी द फॉर्म। फॉर्म व्यू बटन पे क्लिक करोगे बॉटम राइट पे फॉर्म डिजाइन विंडो पे फॉर्म को देखने के लिए, ठीक है, कि आपका फॉर्म किस तरह दिख रहा है, कौन कौन से इफेक्ट वहां पे अपियर हो, ठीक है। तो दीज आर द थिंग्स विच आर रिक्वायर्ड टू क्रिएट अ फॉर्म। नाउ व्यूइंग द रिकॉर्ड, अगर आपको रिकॉर्ड को देखना है सो यू कैन ऑब्जर्व नेविगेशन बार एट द बॉटम ऑफ द फॉर्म विंडो। ये नेविगेशन बार है बच्चों जो आप देख रहे हो, ये फॉर्म विंडो के नीचे दिख जाएगा आपको। द नेविगेशन हेल्प्स इन स्क्रॉलिंग बिटवीन द रिकॉर्ड, ये स्क्रॉल करेगा बिटवीन द रिकॉर्ड। इट ऑल्सो डिस्प्ले द लोकेशन ऑफ द सिलेक्टेड रिकॉर्ड इन द टेबल। तो यहाँ पे देखो, अगर फर्स्ट पे जाना है तो लाइन, उसके बाद एरो है, उसके बाद आपका है प्रीवियस वन, सिर्फ उस पे एरो ही है, तो ये क्या करेंगे प्रीवियस में जाएगा। अगर आपको एकदम फर्स्ट वाले पे जाना है तो लाइन एंड देन एरो आप यूज करोगे। नेक्स्ट पे जाना है सिर्फ एरो यूज करोगे, और आपको लास्ट पे जाना है तो एरो विद द लाइन यूज करोगे। ब्लैंक स्पेस चाहिए तो एरो विद द स्क्वायर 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 दिखता है, ठीक है। तो ये ब्लैंक उसके लिए हो जाएगा, ब्लैंक रिकॉर्ड अगर आपको चाहिए। So it also display the location of selected record in the table as well as total number of record in the table. ठीक है, ये डिस्प्ले करेगा लोकेशन क्या है आपकी सेलेक्टेड रिकॉर्ड की टेबल में, और टोटल नंबर ऑफ रिकॉर्ड क्या है टेबल में, ठीक है, कितने रिकॉर्ड आपने यूज करे। द फर्स्ट एंड द लास्ट बटन हेल्प्स टू क्विकली मूव टू फर्स्ट एंड द लास्ट रिकॉर्ड रिस्पेक्टिवली ऑफ द टेबल एंड यू कैन सर्च फॉर अ पर्टिकुलर रिकॉर्ड। अगर बच्चों आपको एक पर्टिकुलर रिकॉर्ड चाहिए, जैसे आपको एक पर्टिकुलर बच्चा है रिया, उसी का रिकॉर्ड जानना है, ठीक है, उसी के बारे में आपको सब कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए, तो डायरेक्टली आप सर्च पे जाओगे और वहाँ पे वो कीवर्ड लिख दोगे जो भी आपको सर्च करनी है, उसके बाद एंटर करोगे तो वो आपका आंसर, ठीक है। तो ये व्यूइंग द रिकॉर्ड है। देन हाउ यू कैन फॉर्मेट अ फॉर्म, हाउ यू कैन फॉर्मेट अ फॉर्म। So you can change the appearance of the form by using various options available on the design and format tab. Using design tab ko use karoge, so you can add logos, title to your form by making use of logo and title command present under the header or footer group in the design tab. Sabse pehle aap kya karoge, you can add logo, add kar sakte ho, form add kar sakte ho, kaise logos aur title command deke header aur footer ke andar। उसके बाद आप क्या करोगे, फॉर्मेट टैब में जाओगे। फॉर्मेट टैब कैसे यूज करोगे, यू कैन चेंज द फॉन्ट साइज, कलर, अलाइनमेंट ऑफ लेबल्स, ऐड करोगे बैकग्राउंड इमेज टू द फॉर्म। उसके बाद चेंज करोगे शेप, अगर आपको शेप चेंज करनी है, देन यूजिंग वेरियस कमांड यू कैन प्रेजेंट द फॉर्मेट टैब ऑल्सो, ठीक है। तो इस तरह आप बैकग्राउंड इमेज दे सकते हो, लोगोज लगा सकते हो फॉर्म्स के अंदर। उसके बाद आती है रिपोर्ट। So, a report in MS Access is a feature which allows you to organize, present your data in a user-friendly format so that it can be printed. And a report can be created exactly in the same way as you have a form. ठीक है, same step follow होते हैं. The only change is that after selecting the Create tab, click on the report in the reports group and Access create a report and places all the fields of the selected table in the report. Directly, and the four new tabs that appear on the ribbon of the report groups are design, arrange, format, and page setup. ठीक है, और बच्चों इसमें भी आपके चार ही views use होते हैं, ठीक है, four new tabs appear होती हैं इसमें और चार ही आपके views भी होते हैं, okay? उसके बाद आप create कैसे करोगे reports को? क्रिएट करने के लिए आप ओपन करोगे टेबल्स को, सच एज आपने दो टेबल ली, एक टेबल का नाम आपका टेबल टू है, एक टेबल का नाम आपका टेबल थ्री। उसके बाद आप क्या करोगे, क्लिक करोगे रिपोर्ट कमांड पे फ्रॉम रिपोर्ट ग्रुप अंडर क्रिएट टैब। क्रिएट टैब में आप रिपोर्ट्स के अंदर जाओगे बनाने के लिए, एंड द रिपोर्ट ऑफ द टेबल विच इज ओपन विल बी क्रिएटेड। ठीक है, जो भी आपने सेलेक्ट किया होगा वो क्रिएट हो जाएगी। और यहाँ पे कौन कौन से चार व्यूज हैं, रिपोर्ट व्यू, प्रिंट प्रीव्यू, लेआउट व्यू और डिजाइन व्यू। ठीक है, रिपोर्ट व्यू क्या करता है, व्यू करता है डेटा ऑफ द रिपोर्ट। इन दिस व्यू
but cannot make any modification in the design. Print preview kya karega? This view allows you to show how the reports will look like when printed. ठीक है, print से पहले आपको पता लग जाएगी कि print के बाद आपका data किस तरह दिखेगा. Then you have layout view. वो provide करेगा closely resemble what the report will actually look like to the user. And in this way, you can also edit the design of the reports to some extent. Then in design view, it display the structure of the reports that can be modified, customized as per the requirements. Okay, so ये आपके views हैं. After that, you can create a reports as well. Okay, and reports report view में क्या करोगे? This view allows you to enter and edit data in a report. Print preview में this view is used to preview the report before printing. Layout view में this is the default view of a report. और design view में this is used to design the report. उसके बाद बच्चों, अगर आपको export करना है अपनी report को कहीं और use करना है तो क्या करोगे? Click करोगे drop down arrow पे view buttons के अंदर, view button on the home tab, and select print preview from the ड्रॉप डाउन लिस्ट ऑफ द ऑप्शन. प्रिंट प्रिव्यू में जाओगे आप ड्रॉप डाउन ऑप्शन से, एंड द रिपोर्ट विल बी ओपन इन द प्रिंट प्रिव्यू लेआउट, एंड द रिबन विल डिस्प्ले द कमांड्स रिलेटेड टू द प्रिंट प्रिव्यू लेआउट. आफ्टर दैट ऑन द डेटा ग्रुप यू हैव टू क्लिक ऑन द ड्रॉप डाउन एरो ऑफ द मोर बटन एंड सेलेक्ट वर्ड एंड द एक्सपोर्ट आर टी एफ फाइल. ठीक है, इस ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे मोर में जाके एक्सपोर्ट आर टी एफ फाइल. डायलॉग बॉक्स विल अपियर ऑन द स्क्रीन. देन सेलेक्ट द लोकेशन वेयर यू वॉन्ट टू सेव द रिपोर्ट एंड गिव अ वैलिड नेम ऑफ द रिपोर्ट. यू विल ऑल्सो फाइंड सम एक्सपोर्ट ऑप्शन. सेलेक्ट द ऑप्शन एज पर योर रिक्वायरमेंट. जैसे भी आपको चाहिए वो ऑप्शन आप सेलेक्ट कर लोगे. देन यू हैव टू क्लिक ऑन ओके एंड द फाइनल स्क्रीन विल बी डिस्प्ले ऑन द स्क्रीन. फाइनल जो भी आपने चीजें सेट की हैं वो आ जाएंगी. एंड इट नोटिफाइंग यू अबाउट द सक्सेसफुल कंप्लीशन ऑफ एक्सपोर्टिंग प्रोसेस. कि आपने सारी चीजें अच्छे से एक्सपोर्ट कर ली हैं, तब आप क्लोज बटन पे क्लिक करोगे और लोकेट कर दोगे फाइल को जहां भी आपको एक्सपोर्ट करनी है. ठीक है, उसको आप ओपन भी कर सकते हैं. ठीक है, तो ये आपका चैप्टर 3 था. आई होप एवरीथिंग इज क्लियर. थैंक यू.